दोस्तों, मैं हूं हासिम राजा और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। साथ तो देख पा रहे हैं TVS स्पोर्ट है दोस्तों, और इसमें प्रॉब्लम आ चुका है। गाड़ी का इंजन जो है पूरा तरह से बेसुरा हो गया है, बहुत भयानक आवाज़ कर रहा है। यहाँ पर हम साउंड सुनाएंगे आपको। गाड़ी को स्टार्ट करेंगे, चाबी को इस तरह से ऑन करेंगे और यहाँ से हम सेल्फ यूज़ करेंगे। तो गाड़ी हमारा स्टार्ट है। आवाज़ सुनने में आ रहा होगा, काय का आवाज़ है दोस्तों, वो भी हम आपको बताएंगे। तो इस तरह से जो है साउंड है इसका। गाड़ी को ऑफ कर देते हैं। तो दोस्तों बहुत ज़्यादा साउंड है इसके अंदर। तो काय का आवाज़ है, ये हमारा टाइमिंग चेन का इशू है। टाइमिंग चेन का आवाज़ है दोस्तों, कट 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 कर बहुत ज़्यादा ज़ोर से साउंड कर रहा है। टाइमिंग चेन हमारा इसका ख़राब हो चुका है, और टाइमिंग चेन ख़राब होने के कारण ये हमारा रजिस्टर जो है ये भी डैमेज हो चुका है। और रजिस्टर को भी हम नया लगाएंगे और टाइमिंग चेन को भी हम रिप्लेस करेंगे, नया डालेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले हम यहाँ 8 नंबर टी पाना से इसको ओपन करते हैं और आपको बताते हैं टाइमिंग चेन हमारा कितना लूज है। तो यहाँ पर 8 नंबर टी पाना की मदद से हम दोनों बोल्ट को ओपन कर लेंगे और लाइव बताएंगे आपको कि टाइमिंग चेन से इशू है या नहीं। दोस्तों साउंड अलग अलग तरह का होता है, कभी बहुत ज़्यादा साउंड करता है, कभी नॉर्मल साउंड रहता है। तो साउंड अलग अलग जगह से होता है। पर यहाँ पर दिखा दें, तो देख पा रहे हैं, तो ये खोल चुके हैं और ये टाइमिंग चेन यहाँ पर देख पा रहा हूँ। यहाँ पर पूरा तरह से हमारा चैन लूज चल रहा है दोस्तों। टाइमिंग चैन जो है पूरा तरह से कट चुका है और रजिस्टर जो है हमारा वो भी काम नहीं कर रहा। तो दोस्तों टाइमिंग चैन इसका रिप्लेस करेंगे, हम नया डालेंगे और इसका रजिस्टर जो है वो भी हम चेंज करेंगे। तो सबसे पहला हम क्या करेंगे, इस ढक्कन को हम खोल लेते हैं। तो यहाँ पर ढक्कन को हम निकाल चुके हैं और ये गरारी जो है इसको भी हम निकाल लेंगे यहाँ पर इस तरह। ये हमारा सेल्फ इसी में काम करता है दोस्तों, इसको भी हम निकाल लिए हैं। और यहाँ पर जो है मैग्नेट पुलर को हम लगाएं। मैग्नेट पुलर को इस तरह का पुलर होता है मैग्नेट वाला, इसको हम अटैच करेंगे इसके अंदर और लाइव बताएंगे। क्योंकि हमारे जो काम करने वाले लड़के लोग हैं, जो सीखने वाले, उन लोग दिक्कत में आ जाते हैं दोस्तों। तो यहाँ पर बता दें, हम पूरी तरह से इस तरह से लगाएंगे। जुगाड़ होना चाहिए, जुगाड़ नहीं रहेगा तो काम आप परफेक्ट तरह से नहीं कर पाइएगा। इस तरह से इसको टाइट कर देते हैं। दोस्तों कूलर लगाना पड़ता है, और कूलर नहीं है आपके पास तो एक बार ऐसे ट्राई कर सकते हैं। तरह से प्लास्टिक का हम्बर से यूज करेंगे और ये हमारा मैग्नेट जो है पूरा तरह से कंप्लीट निकल आया है। यहाँ पर देख पा रहे हैं पूरा कंप्लीट हमारा निकल आया है। तो यहाँ पर आपको दिखा दें दोस्तों, टाइमिंग चेन हमारा इतना डेंजर कटा है कि पूरा तरह से हमारा डैमेज हो रहा है। इस जगह पे दिखा दें, यहाँ पर जो है टाइमिंग चेन से हमारा चेम्बर जो है पूरा तरह से कट चुका है। दिख पा रहा होगा इस जगह पे पूरा टाइमिंग चेन हमारा भयानक तरह से कट गया है। तो टाइमिंग चेन देख पा रहे हो इतना लूज चल रहा है कि हमारा चेम्बर जो है यहाँ पर चेम्बर में अटैच हो रहा है और इस जगह पे अटैच हो रहा है। तो ये हमारा ओपन हो चुका है, इसको खोल लेंगे इस तरह से। हमारा खुल चुका है और ये निकालने के टाइम यहाँ पर डॉट रहता है बारीक सा इस जगह पे। तो इस डॉट पे ध्यान रखना है, तो गिरेगा तो नीचे की ओर चला जाएगा, तो बराबर ध्यान रखना पड़ता है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसको निकाल लेंगे इस तरह। ये देख पा रहे हैं, ये हमारा गरारी भी निकल आया है और ये टाइमिंग चेन जो है हमारा कंप्लीट बाहर आ जाएगा। इस तरह से गेट को हम बाहर ले लेंगे, तभी हमारा चेन बाहर की ओर आएगा। तो यहाँ पर आसानी के साथ हमारा निकल आएगा। तो आपको दिखा दें इस जगह पर, तो ऊपर तरह से इसको हम निकालेंगे। तो ये है हमारा टाइमिंग चेन जो पूरा तरह से डैमेज हो चुका है। इसमें हम लगाएंगे नया टाइमिंग चेन। तो टाइमिंग चेन आपको बता दें, तो यहाँ पर दिखा दें, ये हमारा नया वाला टाइमिंग चेन है, रोलन कंपनी का है दोस्तों। रोलन जो है कंपनी यूज करता है कि बहुत अच्छा चलता है, कंपनी के टक्कर में रहता है। तो इसको हम ओपन करते हैं और आपको बताते हैं। इसको हम ओपन कर लेंगे यहाँ पर इस जगह। तो यहाँ पर देख पा रहे हैं पूरा तरह से इसको निकाल देंगे बाहर। ये हमारा नया वाला टाइमिंग चेन है, दिख पा रहा होगा आप। और यहाँ पर आपको मिला के बता दें, ये हमारा पुराना वाला। दोनों को इस तरह से एक बार चेक करेंगे। यहाँ पर तो देख पा रहे हैं लिंक दोनों का बराबर है
पर हमारा कट के जो है इतना चैन जो है इतना सा बड़ा हो चुका है। यहाँ पर दिखा दें, ये चैन जो है पुराना वाला इतना बड़ा हो चुका है, कट के बड़ा हो गया। तो इसमें हम नया वाला चैन को लगाएंगे। चैन को हम लगाएंगे तो लगाने के लिए कुछ करना नहीं दोस्तों, यहाँ से इस तरह से इसको ऊपर अंदर इंटर करना है। यहाँ पर आराम आराम से इस तरह से, यहाँ से दिखा दें आप, इस तरह से, और यहाँ आराम के साथ यहाँ अंदर ले लेना है और इस तरह से इसमें बैठा देना है। और ये जो हमारा गेट है इसको बैठा देना है। और यहाँ पर देख पा रहे हैं, इसको हम टॉप में रखेंगे यहाँ पर। और ये टॉप कहाँ आता है वो भी हम आपको बताएंगे। ये हमारा भी फिलहाल टॉप में है। यहाँ पर जो है इस गरारे को लगाएंगे इस तरह से, जो निशान है टॉप में रखेंगे और इस तरह से इसको यहाँ पर लगा देंगे। इस तरह से देख पा रहे हैं, ये हमारा टाइमिंग चेन इसमें अटैच हो चुका है। और यहाँ पर इसको लॉक को टॉप में रखना है और यहाँ पर ये जो निशान है हमारा इस तरफ आएगा। तो इसको एक यहाँ पर इस तरह से बाहर लेना है और लेने के बाद जो है इसको चैन को इस तरह से हम घुमा लेंगे। यहाँ देख पा रहे हैं, तो यहाँ पर देख पा रहे हैं पूरा तरह से हम टाइमिंग चेन इसमें लगा चुके हैं दोस्तों। और ये हमारा देख पा रहे हैं, ये हमारा टॉप में है और यहाँ पर हमारा टॉप में है। तो इस पत्ती को लगाना है। तो यहाँ पर देख पा रहे हैं, यहाँ पर एक डॉल्फिन होता है, इसको लगाना ज़रूरी है। और इस तरह से इसको हम टाइट कर लेंगे यहाँ। तो इसको फंसा लेते हैं इस तरह से, 8 नंबर टिपाना की मदद से इसको टाइट करेंगे यहाँ। इस तरह से इसको टाइट कर लेंगे। यहाँ पर दिख पा रहा है, ये हमारा यहाँ पर टाइट हो चुका है। तो दोस्तों पत्ती जो है इस तरफ से नहीं लगाना है, ये पत्ती इस डोर में लॉक करके रखता है, तो इसी तरह से लगाना है। तो लगाने टाइम इसको पूरा ध्यान देना पड़ता है। और ये टाइमिंग चेन हमारा नया है, देख पा रहे हैं। तो एडजस्टर को भी हम नया लगाएंगे, पहले हम इधर फिटिंग कर लेंगे। तो ये हमारा लग चुका है और हम लगाएंगे इसका मैग्नेट जो है यहाँ पर लगा हुआ है और इस तरह से इसको अटैच कर लेंगे। तो ये देख पा रहे हैं, ये बैठ चुका है हमारा मैग्नेट। और यहाँ पर देख पा रहे हैं टॉप में है, ये भी टॉप में है, ऊपर तरह से हमारा है। तो इसमें वाशर नहीं होता है, डायरेक्ट नट को हम इस तरह से टाइट कर लेंगे यहाँ। तो इस नट को टाइट करने के लिए वापस हम पुलर को लगाएंगे यहाँ पर इस तरह से और प्रॉपर इसको टाइट करेंगे। तो ये दिख पा रहा है भाई, हमारा फुल टाइट हो चुका है। और इसी तरह पुलर लगा रहेगा, इसको भी हम प्रॉपर टाइट कर लेंगे यहाँ पर। फुल टाइट करेंगे, इसको हिसाब से टाइट मारना है, ये बोल्ट टूटने का चांस रहता है। तो इस तरह से हम दोनों को टाइट कर लेंगे। ये हमारा टाइट हो चुका है और इस पुलर को हम ओपन कर लेंगे, यहाँ से निकाल लेंगे क्योंकि इसका काम हमारा हो चुका है। तो यहाँ पर इसको निकाल लेते हैं इस तरह से। और निकालने के बाद आपको बताते हैं इसका टाइमिंग किस तरह से देखना है। तो यहाँ पर देख पा रहे होंगे इस जगह पे दिख पा रहा होगा दोस्तों, टी मार्क है और हमारे जो डोर जो निशान है। और यहाँ पर चेंबर में दिख पा रहा होगा इस जगह पे, और ऊपर तरह से दिखता होगा ये। और ये लाइनिंग जो हमारा परफेक्ट तरह से मिलाना पड़ता है, इस जगह पे रहता है। और यहाँ पर देख पा रहे हैं पूरा टॉप में। तो मैग्नेट लगाने के बाद इसको एक बार देख लेना है आपको, क्योंकि टाइमिंग में गड़बड़ रहेगा तो दिक्कत आएगा दोस्तों। तो इसको हम क्या करेंगे, इस तरह से एक राउंड घुमा देंगे नीचे की ओर, यहाँ पर देख पा रहे होंगे। और इसको जो है घुमाने के बाद ये जो है हम लॉक इसको कर देंगे यहाँ इस तरह से लॉक कर देंगे, क्योंकि खुलने का कोई चांस नहीं रहता है। लॉक ये दोनों हमारा लॉक हो चुका है। फिर वापस इसको हम टॉप में करेंगे इस तरह से, यहाँ पर ये हमारा टॉप में हो चुका है। उसके बाद दोस्तों ये एडजस्टर जो है इसको भी हम ओपन करेंगे 10 नंबर पाना की मदद से। ओपन करके नया एडजस्टर को लगाएं। जो एडजस्टर है पुराना वाला, ये एडजस्टर भी डैमेज हो चुका है, तो इसको भी हम निकाल लेंगे और नया एडजस्टर को इसमें डालेंगे। तो यहाँ पर देख पा रहे हैं, ये हमारा देख पा रहे हैं TVS का ओरिजिनल है। और इसका रेट दिखा दें यहाँ पर, इस जगह पे आपको दिख पा रहा होगा।
₹263 इसका रेट है। इस जगह पे दिखता होगा दोस्तों आपको, ₹263 रेंज है इसका। तो इसको हम लगाएंगे इसके अंदर। तो ये नया है, इसको कुछ करना नहीं है, बस इस तरह से है, इस तरह से इसको लगा देना है यहाँ पर। तो सबसे पहले इसमें हम बॉन्ड को लगाएंगे और लगाने के बाद इसको टाइट करेंगे। तो दोस्तों इसमें हम इस तरह से बॉन्ड लगाएंगे, क्योंकि लीकेज का इशू नहीं रहना चाहिए। प्रॉपर तरह से हम इसको बॉन्ड को लगाएंगे और इसको टाइट करेंगे इसके अंदर। तो बॉन्ड लगाना बहुत ज़रूरी रहता है, क्योंकि यहाँ से लीक होगा तो इसका सेल्फ ऐसे जगह पे रहता है दोस्तों, फिर खोलने में बहुत दिक्कत आ जाए। तो यहाँ पर दिखा दें, इस तरह से हम इसको लगा लेंगे प्रॉपर तरह से। और ये 10 नंबर का जो नट है, इसको हम वापस टाइट करेंगे, दोनों तरह से फंसा लेंगे और दोनों को टाइट करेंगे। तो इस तरह से दोस्तों दोनों बोल्ट को टाइट कर लेंगे हम इस तरह से, देख पा रहे होंगे। तो ये दोनों हमारा टाइट हो चुका है और इस तरह से इसको जो है हम निकाल लेंगे। निकालने के बाद जो है ये हमारा पूरा तरह से एडजस्टर अटैच हो गया चैन के अंदर, देख पा रहे हैं पूरा तरह से टाइट है। और इस रबड़ को जो है नया में देता है, तो इसको भी हम इस तरह से लगा लेंगे यहाँ। इस तरह से थोड़ा सा घुमा दीजिएगा, बैठ जाता है। तो यहाँ पर देख पा रहे हैं परफेक्ट तरह से हमारा यहाँ पर सारा लग चुका है। अब हम क्या करेंगे दोस्तों, ये जो हमारा गरारी है, ये गरारी है हमारा सेल्फ वाला, तो इसको इस तरह से हम अटैच करेंगे, तो यहाँ से जाएगा नहीं। इसको हम इस तरह से घुमा लेंगे और यहाँ पर इस तरह से इसको अंदर ले लेंगे। देख पा रहे हैं ये हमारा लग चुका है। और डायरेक्टली हम इस ढक्कन को लगाएंगे। हमारा सारा कुछ हो चुका है, तो यहाँ पर हम बोल्ट को लगा लेते हैं, उसके बाद ढक्कन को लगाएंगे। तो यहाँ पर जो है इस ढक्कन को हम लगाएंगे। ढक्कन को लगाने से पहले दोस्तों यहाँ पर दिखा दें, नीटल वाला जो है हमारा ये वायर रहता है स्विच में अटैच यहाँ, तो लगाने से पहले इसमें ध्यान देना है आप। तो इस तरह से इसको हम पहले अटैच करेंगे यहाँ पर, इस जगह पे दिखा दें आपको। नीचे गियर वाला जो रड है उसके अंदर हम फिर ऊपर तरह से इसको अटैच करेंगे यहाँ। इस तरह से अटैच करने के बाद यहाँ अंदर की ओर जो है, शायद आपको दिख पा रहा होगा यहाँ से, यहाँ पर दिख पा रहा होगा, ये वायर जो है हमारा नीटल लाइट वाला, इस जगह पिन है, इसमें इस तरह से अटैच कर देना है, लगा लेंगे। इसको आराम आराम से बैठाना है इस तरह से। यहाँ पर देख पा रहे हैं ये हमारा बैठ चुका है, देख पा रहे हो यहाँ पर बैठ चुका है। तो सबसे पहला जो है दोस्तों, एक बोल्ट को हम लगाएंगे यहाँ पर, छोटा वाला बोल्ट रहेगा अपना इस तरह से, और यहाँ पर इसको हम प्रॉपर टाइट कर लेंगे। ये बोल्ट को हम पहले टाइट करेंगे यहाँ पर, क्योंकि देख पा रहे हैं हमारा लग चुका है। तो सारा बोल्ट को हम लगा लेते हैं, जितना भी बोल्ट है सारा टाइट कर लेते हैं। तो सारा बोल्ट लगा लेते हैं, आगे का आपको बता दें। वो टाइट कर चुके हैं और ये गरारी है, देख पा रहे हैं। तो इसको हम लगा लेंगे, तो किस तरह से लगाना है वो भी आपको बताएं। तो यहाँ पर दिखा दें आपको, इस तरह से ये हमारा जो है गरारी इस तरह से अटैच रहेगा यहाँ पर। तो गरारी को यहाँ पर बैठा चुके हैं और ये बूस है, दिख पा रहा होगा। तो ये बूस को इस तरह से हम यहाँ पर अटैच करेंगे, इस तरह से। यहाँ पर दिखा दें आपको, ये प्रॉपर तरह से इसका जो खाँचा है बैठना चाहिए, देख पा रहे हैं बैठ चुका है। और उसके बाद इसमें जो है थोड़ा सा हम बॉन्ड को लगाएंगे, इस तरह से बॉन्ड को हम लगा लेंगे चारों तरफ। इसमें ओरिंग रहता है दोस्तों, लीक होने का चांस नहीं रहता है, पर गाड़ी पुराना होने के बाद इसमें बॉन्ड लगाना ही पड़ता है। तो यहाँ पर देख पा रहे हैं ये बैठ चुका है और यहाँ पर दिख पा रहा है डॉट का निशान है इसके अंदर, तो ये ऊपर की ओर रहेगा। तो इसी तरह से इसको हम यहाँ पर बैठा लेंगे। तो यहाँ पर दिख पा रहा हो ये बैठ चुका है। तो दो बोल्ट है, दोनों बोल्टों को इस तरह से हम टाइट करेंगे इसका। तो दोनों को टाइट कर लेते हैं और इसका लीवर जो है दोस्तों, गियर लीवर भी लगा लेते हैं और ढक्कन भी लगा लेते हैं। सारा कुछ कंप्लीट करते हैं और आपको बताते हैं। तो यहाँ पर दिख पा रहा होगा सारा ढक्कन को हम लगा चुके हैं और इसको ये कवर को भी लगा दिए हैं। इसमें मोबिल को डाल लेते हैं दोस्तों और इसका साउंड आप सुनाएंगे आपको, पहले कैसा था और अभी कैसा है। तो इसमें हम मोबिल को डाल लेते हैं, गाड़ी को स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पर मुकम्मल तरह से हमारा काम हो चुका है। इसका मोबिल को भी हम इंजन में डाल चुके हैं और आपको लाइव बताएंगे दोस्तों इसका साउंड कैसा था और अभी किस तरह से। तो गाड़ी को डायरेक्टली हम स्टार्ट करेंगे, चाबी को यहाँ पर ऑन करेंगे इस तरह से और सेल्फ स्टार्ट मारेंगे। गाड़ी का साउंड आप सुन पा रहे होंगे, गाड़ी हमारा स्टार्ट हालत में है।
सुनने में आ रहा होगा आवाज़, गाड़ी पता नहीं चलता है दोस्तों कि गाड़ी स्टार्ट है। गाड़ी हमारा स्टार्ट है, सुनने में आ रहा होगा इसका साउंड। और यहाँ पर एक्सीलेरेट करेंगे इस तरह से। सुनने में आ रहा होगा एकदम परफेक्ट तरह से इसका साउंड हो गया, नया इंजन के जैसे। ज़रा सा इसके अंदर इशू नहीं रहा। सुनने में आ रहा होगा आपको। तो यहाँ पर दिखा दे, एक्सीलेरेट करेंगे इस तरह से। परफेक्ट तरह से हमारा आवाज़ जो है पूरा तरह से बंद हो चुका है। तो गाड़ी को यहाँ से ऑफ कर लेते हैं। तो दोस्तों इस तरह से टेक्निकल वीडियो अपने चैनल में डालते रहते हैं। वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और हमारा बेल आइकन ऑन करो ताकि हमारा वीडियो आप तक पहुँचते रहे। तो आज तक की वीडियो यही करते हैं।